ये बिल्ली पहली बार माँ बनी थी। इसे समझ ही नहीं आ रहा था कि बच्चों को कैसे दूध पिलाते हैं। तब ओनर ने बच्चों को सही पोजीशन में रखा और देखा कि सबका नरिशमेंट अच्छे से हो रहा है या नहीं। कभी कभी बिल्ली इन पे पैर भी रख देती तो ओनर जल्दी से उनका पैर हटा देती। बड़े होने पर ओनर ने इन्हें कटोरी से दूध पिलाना शुरू किया, बट कभी ये अपना पैर ही दूध में डाल देते तो कभी पूरे मुंह में दूध लगा देते। फिर इनकी मौसी को बुलाया गया और उन्होंने इन्हें दूध पिलाना सिखाया और आज ये इतने क्यूट लगते हैं।